सत श्री अकाल जी। अज आप बनावांगे जी एक रेमडी। ये आप बनावांगे खंघ लई, खंघ रेशा वास्ते जिन्होंने जिद्दां जुकाम वगैरह खंघ रेशा बहुत हो जाती है तो वो आप एक नुस्खा बनावांगे। तो ये बनाने लई आपां जिहड़े 2 अमरूद के पत्ते लए आ, तुसीं ज़्यादा भी लै सकदे आ। एक जने लिए 2 पत्ते अमरूद के जिहड़े आ बहुत आ। तो अपना आपां थोड़ा बड़ियां लई बनाउणी है, छोटियां लई बनाउणा है। जे छोटे बच्चों नूं बनाउणा तो थोड़ा कर लो, जे वड्डियां लई बनाउणा तो 2 पत्ते जां 3 पत्ते तुसीं पा सकदे आ। तो इहदे लई आपां 2 पत्ते अमरूद दे लए आ, अदरक का टुकड़ा लिया आ, तो 2 इलायचियां लईआं आ, 1 पा लो जां 2 पा लो। तो छोटा जिहा टुकड़ा आपां दालचीनी का लिया आ, तो 1 लिया आपां लौंग, तो 1 लई आपां काली मिर्च। जे बड़ियां नूं देना है तो तुसीं 2 भी लै सकदे आ, जे ज़्यादा गला दुखदा आ तो तुसीं 2 मिर्चां भी लै सकदे आ। तो हुण आपां इधर पैन ले लिया, तो पैन दे विच आपां पावांगे जी पानी। गैस नूं आपां ऑन करदे आ, तो इहदे विच आपां 1 गिलास जिहड़ा आ 1 गिलास आपां पानी दा पा देना। पानी नूं आपां बॉयल होण देवांगे जद तक अपना जिहड़ा पानी आ बॉयल हुंदा आ। तो ये आपां जिहड़ा आ समान लिया आ आपां ये पा देवांगे। आपां 2 पत्ते जिहड़े आ अमरूद दे इन्हां नूं आपां तोड़ के छोटे छोटे करके इस तरह पा दांगे, तां कि जिहड़ा इन्हां दा असर आ वो सारा पानी दे विच इन्हां दा फ्लेवर जिहड़ा आ वो आ जावे। ते हुण आपां पावांगे इहदे विच दालचीनी दा टुकड़ा पा दांगे, छोटा जिहा टुकड़ा दालचीनी दा आपां लिया। 1 लौंग आ, ये भी पाता। काली मिर्च आपां पाती, तुसीं कुट के भी पा सकदे आ। तो बच्चे जिहड़े आ फिर ज़्यादा कौड़ा हो जाता, फिर पीणगे नहीं। तो आपां छोटी इलायची लई आ, तो अदरक आ जिहड़ा इन्हां नूं थोड़ा जिहा आपां कुंडी दे विच थोड़ा जिहा ग्राइंड कर लांगे, कुट लांगे थोड़ा जिहा कुंडी च। अदरक आपां थोड़ा पावांगे, ज़्यादा नहीं पाउणा, नहीं तो फिर यह कौड़ा हो जाएगा। इहनूं आपां कुंडी दे विच थोड़ा जिहा क्रश कर लांगे, तां कि जिहड़ा असर आ वो इहदा सारा पानी दे विच आ जावे। तो इहनूं हुण आपां पानी दे विच पा दांगे। इहदे नाल बहुत ही छेती जिहड़ी रेशा आ जिहड़ी आ खंघ आ वो हट जांदी आ। ते इस तरह के देसी जिहड़े आ अपने घर दे विच बनाउणे चाहीदे आ दवाइयां नालों। जे ज़्यादा हो जाए तो दवाई भी लै लैनी चाहिए है डॉक्टर की सलाह नाल। ते पर ये अपने घर जिहड़े नुस्खे आ इस तरह के बनाउणे चाहीदे आ देसी। तो इहदे नाल रेशा जिहड़ी आ बहुत छेती हट जांदी है। 2 टाइम पीवे इनू। तो आपां हुण इनू काढ़दे आ, जदों तक ये पानी जिहड़ा आ अद्धा गिलास नहीं रह जांदा। इनू आपां ढक दांगे तां कि जिहड़ा इहदा असर आ वो बाहर ना फ्लेवर जावे। पानी देखो जिहड़ा साडा कढ़ गया है, पानी अद्धा हो गया है कढ़ के। तो आपां इनू हुण बंद कर लैंदे आ, ते अद्धा पानी जिहड़ा है साडा रह गया है। तो हुण आपां इनू पुण लांगे एक गिलास दे विच। इनू कच दे गिलास च पुणना है आपां, ते दूसरे गिलास च नहीं, इनू कच दे च पुणना। इस तरह का देखो इहदा कलर जिहड़ा हो जाता है। तो इन्ना क अपने को बन गया है। तो हुण आपां इहदे विच शहद पावांगे। जदों ये ठंडा हो जाऊगा थोड़ा जिहा, इन्ना गर्म नहीं पीना, कोसा कोसा जिहा पीना आ। तो इनू आपां थोड़ा गुणगुणा जिहा करके पीवांगे, ज़्यादा गर्म नहीं पीना। जदों ठंडा हो जाऊगा, जे तुसीं बच्चों नूं देना आ, छोटे बच्चों नूं देना आ जिद्दां 10 साल तक जां 7-8 साल तक, उन्हां नूं 2 चमचे 3 चमचे इस तरह दे सकदे आ। ते वड्डियां नूं तुसीं आपां इस तरह इन्ना जिहड़ा आ 2 वारी बना के आपां पी सकदे आ, खाना खाण तो बाद पीना इनू। तो उस तो बाद आपां 1-1.5-2 घंटे 1 घंटा कुछ नहीं लेना हैगा। इस तरह नाल जिहड़ी साडी रेशा खंघ आ वो जिहड़ा जदों जुकाम हो जाता आ उहदे नूं बहुत आपां नूं राहत मिलूगी इहदे नाल। ते रेशा तो बिल्कुल ही जिहड़ी आ 3-4 वारी पीण नाल खत्म हो जाती है। तो इस तरह अपने देसी जिहड़े आ इलाज, अपने देसी नुस्खे आ वो घरे तैयार करने चाहिए आ।
ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਦਵਾਈਆਂ ਤੋਂ ਥੋੜਾ ਛੁਟਕਾਰਾ ਮਿਲ ਸਕੇ ਤੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਥੋੜਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਰਾਹਤ ਮਿਲੂਗੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਠੰਡਾ ਹੋ ਜਾਊਗਾ 1 ਚਮਚਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਸ਼ਹਿਦ ਦਾ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਗੁੜ ਵੀ ਪਾ ਸਕਦੇ ਆ ਜੇ ਗੁੜ ਪਾਇਆ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹ 'ਚ 1 ਚਮਚਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਸ਼ਹਿਦ ਦਾ ਪਾ ਦਾਂਗੇ। ਜਦੋਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੋਸਾ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਫੇਰ ਇਹਨੂੰ ਪੀਣਾ ਆ। ਐਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਬਣਾਓ ਤੇ ਪੀਓ। ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਿਓ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ, ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਓ ਜੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਦੇਸੀ ਨੁਸਖਾ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਲੱਗਾ ਆ। ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਿਓ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ।